हे व्यूअर्स, वेलकम टू स्पाइस बॉक्स एंड कुकिंग। आज मैं शेयर कर रही हूँ चना दाल नमकीन की रेसिपी। चना दाल नमकीन बनाने के लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हैं चना दाल लगभग 1 कप, तेल डीप फ्राई करने के लिए, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से लें, चाट मसाला लगभग आधा चम्मच, इसे अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर लें, और लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के हिसाब से लें, और काला नमक लगभग 2 चुटकी। सबसे पहले चने की दाल को हम धो करके 6 से 8 घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखते हैं, और उसके बाद उसका पानी निकाल कर इसे कम से कम आधा घंटे के लिए एक सूती कपड़े पर फैला देते हैं जिससे कि ये सूख जाए। चने की दाल को डीप फ्राई करने के लिए पहले हम एक पैन में तेल गरम कर लेते हैं। साथ ही में इसमें हम 2 चम्मच घी डाल देंगे। इसे फ्राई होने के बाद दाल में तेल की स्मेल नहीं आती है, और इसे अब हम तेज़ गरम होने देंगे। तेल हमें हाई फ्लेम्स पर गरम करना है, और चने की दाल को फ्राई करने के लिए हम इस तरह की स्टील की छलनी को यूज़ करेंगे। स्टील की छलनी में हम इस तरह से चने की दाल को डाल देंगे, और अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पर तेल बहुत तेज़ गरम है और गैस भी तेज़ ही है, और इसे हम इस तरह से स्टर कर लेंगे और इसे फ्राई कर लेंगे। चने की दाल को हमें हल्का सा गोल्डन होने तक फ्राई करना है। जैसे ही इसका कलर चेंज होना शुरू होता है तो दाल फ्राई हो चुकी है। इसे हम निकाल कर एक तरफ रख लेंगे, और इसी तरह से हम बैचेस में बाकी चने की दाल को भी डीप फ्राई कर लेंगे। दाल को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो दाल बहुत हार्ड हो जाएगी। हल्का सा कलर चेंज होने तक बस हमें पकाना है। इसी तरह से हम बाकी की दाल को भी फ्राई कर लेंगे। चने की दाल को फ्राई होने के बाद हम एक सोकिंग पेपर के ऊपर या फिर टिश्यू पेपर के ऊपर रख देंगे, जिससे कि इसका जो एक्स्ट्रा तेल है वो सोक हो जाए, और दाल को हम ठंडा होने देंगे। दाल का तेल सोक करने के लिए दाल को ऊपर से भी हम टिश्यू पेपर से इस तरह से हल्का हल्का प्रेस कर लेंगे, जिससे कि जो एक्स्ट्रा तेल है वो इसमें से सोक हो जाए और दाल थोड़ी ड्राई दिखे, इसमें बहुत ज़्यादा ऑयली ना हो। ये दाल अब थोड़ा ठंडी हो चुकी है। अब इसे हम एक बोल में निकाल लेते हैं, और अब हम इसमें चाट मसाला डाल लेंगे, और साथ ही इसमें हम काला नमक डाल लेंगे। आप इसमें अपने हिसाब से बाकी मसाले भी डाल सकते हैं, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर या गरम मसाला या मैंगो पाउडर। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मसालों की क्वांटिटी और क्या मसाले डालने हैं अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं। तो अब ये चना दाल की नमकीन बिल्कुल तैयार है। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। तो ये थी चना दाल की नमकीन घर पर बनाने की एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी। आई होप यू लाइक्ड इट। प्लीज़ leave a thumbs up, share this recipe and subscribe this channel for more such videos. Thanks a lot.